लिफ्ट मांग रहा है, रुका ही नहीं बाइक वाला, ये भी नहीं रुका। लड़की बन के जा रहा है, फोरव्हीलर वाला भी रोक दिया। नहीं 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 सारुण के यहाँ कुछ तो गड़बड़ है, जरूर कोई ना कोई गड़बड़। एकदम कड़क माल है। क्या माल है यार। बैलून लग रहा है कि टूट गया। ये लोग सोच रहे हैं गाड़ी पंचर हो गई।